यह वीडियो केवल शैक्षिक और सूचना उद्देश्य के लिए है। इसमें दिखाए गए केस केवल परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णयों के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। इसमें दिए गए सभी केस के निर्णय केवल सामान्य जानकारी के लिए हैं। हम किसी भी कानूनी मामले में व्यक्ति की राय या निर्णय के लिए जिम्मेदार नहीं है। यह वीडियो कानूनी सलाह का विकल्प नहीं है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। पक्षी हमारे ग्रह के सबसे कोमल और सुंदर जीवों में से एक है। ये न केवल हमारे पारिस्थितिकी तंत्र का महत्वपूर्ण हिस्सा है, बल्कि मानव जीवन और संस्कृति में भी उनका विशेष स्थान है। भारत में तो पक्षियों को धार्मिक, सांस्कृतिक एवं पारिस्थितिकी दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। सुंदर पंख और मधुर आवाज वाले खूबसूरत पक्षियों को देखने का एक अलग ही आनंद होता है, जो हमें प्रकृति के अप्रतिम सौंदर्य का अनुभव कराता है। फूलों के चारों ओर भिनभिनाने वाले हमिंग बर्ड से लेकर हवा में हजारों फुट की ऊंचाई पर उड़ने वाले चील तक हर पक्षी विलक्षण प्रतीत होता है, जो रेगिस्तान से लेकर वर्षावन तक के विशाल वातावरण में स्वयं को ढाल लेते हैं और जीवित रहने की असाधारण क्षमता दिखाते हैं। कुछ पक्षी साल भर में हजारों मील की दूरी तय करते हैं, तो कुछ जटिल घोंसले बनाते हैं और कुछ भोजन खोजने के लिए रचनात्मक रणनीतियां बनाते हैं। विराम पक्षियों की यह अविश्वसनीय विविधता और अनुकूलनशीलता हमें पृथ्वी पर जीवन की विशाल समृद्धि की याद दिलाती है। विराम पैरा पक्षी खाद्य श्रृंखला का अहम हिस्सा है, जो प्राकृतिक कीटनाशक के रूप में कार्य करते हैं और पारिस्थितिकी तंत्र के संतुलन को बनाए रखने में बड़ी भूमिका निभाते हैं। वे परागण और बीज फैलाने में अहम भूमिका अदा करते हैं, जिससे जैव विविधता बनी रहती है। विभिन्न प्रकार के पक्षी विभिन्न प्रकार के आवास में रहते हैं और वे पारिस्थितिकी तंत्र को समृद्ध बनाते हैं। पक्षियों को प्राय बायो इंडिकेटर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, जिसका अर्थ है कि उनका स्वास्थ्य और उनकी जनसंख्या पर्यावरण की स्थिति दर्शाती है। पक्षी प्रजातियों में गिरावट प्राय संकेत देती है कि प्रदूषण, आवास की कमी और जलवायु परिवर्तन जैसे कारकों के कारण पारिस्थितिकी तंत्र तनाव में है। दुनिया भर में पक्षियों की कई प्रजातियों की आबादी में तेजी से गिरावट आ रही है। नतीजतन हमारे आसपास की दुनिया शांत होती जा रही है। प्रकृति में अजीब सा सन्नाटा छा रहा है। विराम पैरा विश्व में पक्षियों की 10,000 से अधिक प्रजातियां पाई जाती है, जिनमें से भारत में ही पक्षियों की 1300 अधिक प्रजातियां पाई जाती है। चिंता का कारण यह है कि वनों के कटाव, शहरीकरण और कृषि विस्तार के कारण पक्षियों के प्राकृतिक आवास तेजी से नष्ट हो रहे हैं। इसके अलावा जलाशयों तथा आर्द्र भूमि के सूखने से जल पक्षियों की संख्या में भी भारी गिरावट आई है। शहरीकरण, औद्योगिक विकास और कृषि विस्तार के कारण जंगल, आर्द्र भूमि, घास के मैदान तथा अन्य प्राकृतिक आवास शहरों, सड़कों और कृषि भूमि में तब्दील हो रहे हैं। जैसे जैसे पक्षियों के प्राकृतिक आवास सिकुड़ते जाते हैं, पक्षी आवश्यक घोंसले बनाने के स्थान, भोजन के स्रोत और प्रवास गलियारे खो
देते हैं, जिससे उनकी जनसंख्या में गिरावट आती है। विराम पैरा। जलवायु परिवर्तन के कारण भी पक्षियों के प्रजनन और खाद्य उपलब्धता पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। वायु और जल प्रदूषण पक्षियों के स्वास्थ्य के लिए गंभीर खतरा बन रहा है। बढ़ता तापमान, समुद्र के जल स्तर में वृद्धि और चरम मौसमी घटनाएं भी पक्षियों के जीवन चक्र को प्रभावित कर रही हैं। कई पक्षियों का अवैध शिकार भी उनकी प्रजातियों को संकटग्रस्त प्रजाति में परिवर्तित कर रहा है। कुछ पक्षियों का शिकार उनके चमकीले पंखों अथवा शरीर के अन्य अंगों के लिए किया जाता है, जिससे उनकी आबादी में घटती जाती है। पक्षियों की कई प्रजातियां मानव स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, जैसे परागण में मदद करने वाली मधुमक्खियां। इन प्रजातियों के विलुप्त होने से मानव स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर की रेड लिस्ट के अनुसार विश्व में 1400 भी ज़्यादा पक्षी प्रजातियां संकट में हैं। भारत में भी करीब 100 प्रजातियों को संकटग्रस्त श्रेणी में रखा गया है। बर्ड लाइफ इंटरनेशनल की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार विश्व में पक्षियों की 48% प्रजातियों की आबादी में गिरावट आई है। भारत में भी स्थिति चिंताजनक है, जहां कई सामान्य पक्षी प्रजातियों की आबादी में 80% तक की कमी देखी गई है। IUCN रेड लिस्ट में भारत के कई पक्षियों को लुप्तप्राय या संकटग्रस्त श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है। विराम पैरा। कॉर्नेल लैब ऑफ ऑर्निथोलॉजी के अनुसार पिछले दशक में गौरैया की आबादी में 20% से अधिक कमी आई है, जो शहरीकरण और कीटनाशकों के अत्यधिक उपयोग के कारण हो सकती है। गौरैया जैसे सामान्य प्रजाति जो पहले हमारे बाग बगीचों और घरों में आम थी, अब नगण्य होती जा रही है। इसके पीछे शहरीकरण और आर्द्रता में बदलाव तथा कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग मुख्य कारण हो सकते हैं। भारतीय गिद्धों की संख्या में तो पिछले 2 दशकों में 95% तक की कमी आई है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड प्रजाति गंभीर संकटग्रस्त श्रेणी में पहुंच चुकी है। प्रवासी पक्षी साइबेरियाई सारस तो भारत में अब लगभग विलुप्त हो चुके हैं। हालांकि कई योजनाएं लागू करते हुए पक्षियों के संरक्षण के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। कई पक्षी प्रजातियों को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत संरक्षित किया गया है। विराम पैरा। केंद्र सरकार द्वारा नई राष्ट्रीय पक्षी संरक्षण योजना भी शुरू की गई है। राष्ट्रीय जैव विविधता कार्य योजना पक्षियों के संरक्षण के लिए विशेष प्रावधान करती है। भारत में 100 से अधिक पक्षी अभयारण्य स्थापित किए गए हैं, जिनमें भरतपुर का केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, चिल्का झील और सुंदरबन जैव मंडल प्रमुख है। जल पक्षियों की सुरक्षा के लिए आर्द्र भूमि संरक्षण की पहल की जा रही है। इन प्रयासों के बावजूद पक्षियों का अवैध शिकार और व्यापार जलवायु परिवर्तन के कारण प्रवासी पक्षियों के मार्ग में बाधा, प्लास्टिक प्रदूषण, कीटनाशकों और
रसायनों का प्रभाव आदि पक्षियों के संरक्षण के मार्ग में बड़ी चुनौतियां हैं। विराम पैरा। पक्षियों की आबादी में गिरावट एक गंभीर पर्यावरणीय चिंता है जो पारिस्थितिकी तंत्र के संतुलन को गंभीर रूप से प्रभावित कर सकती है और अगर समय रहते आवश्यक कदम नहीं उठाए गए तो कई पक्षी प्रजातियां हमेशा के लिए विलुप्त हो सकती हैं। इसलिए हमें पक्षियों के संरक्षण के लिए न केवल सरकारी प्रयासों का समर्थन करना चाहिए बल्कि व्यक्तिगत स्तर पर भी पक्षियों के संरक्षण के लिए प्रयास करने चाहिए। घरों के आसपास पक्षियों के लिए जल और भोजन की व्यवस्था करना, वृक्षारोपण को बढ़ावा देना तथा पक्षियों के संरक्षण के लिए जागरूकता फैलाना जैसे कदम उठाना आज समय की बड़ी मांग है। विराम समाप्त।